तो गाइस अपनी गाड़ी में कुछ एक बग्स आ रहे हैं। एक तो लो पिकअप इशू एंड थर्ड नंबर का सिलेंडर मिसफायर भी कर रहा है, 160 भी आ रहा है। एरर कोड भी डिस्प्ले पे दिखा दूंगा। एंड उसके पहले जो जैसे गाड़ी में डबल लाइटें आ रही है, अगर दिखाना अभी अपने पास दोनों लाइटें आ रही है, चेक इंजन और जो मॉल फंक्शन लाइट होती है वो। सो देखते हैं अभी अपने पास जो जो एरर कोड है वो आपको दिखा दूंगा स्क्रीन पे। एंड मैंने इसके लिए मंगवाया है न्यू फ्यूल पंप, जो कि आपको दिखा देता हूँ। ये कुछ है ऐसा न्यू फ्यूल पंप। आई थिंक तीसरे नंबर का फ्यूल पंप है ये जो मैं चेंज कर रहा हूँ। ब्रांड न्यू है, निसान रेनॉल्ट जो भी है ओरिजिनल है इसका। सो ये चेंज करने वाले हैं। ऐसे फ्यूल पंप मेरे पास तीसरा है ये। वैसे मे भी क्या इशू है क्या नहीं है मुझे नहीं पता, बट देखते हैं इससे रिजोल्व होते हैं कि नहीं। सो उसके पहले फर्स्ट ऑफ ऑल अपने को ये लाइटिंग को रीसेट भी करना होगा। सो इसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल मैं क्विक ऑन करता हूँ एंड अभी देख रहा हूँ कंटिन्यूस गाड़ी स्टार्ट कर दी, बट अपने पास लाइटें ऑन है। हैंड ब्रेक हटाने पे चलेगी ये लाइट। इशू ये है कि लाइक मैं विदाउट एक्सकलेटर इसको चलाता हूँ तो वो एकदम दब जाती है गाड़ी। एंड एसी पे तो पूछो ही मत, कुछ चल ही नहीं पाती। ऐसा कुछ सीन हो रहा है अभी। बेसिकली फर्स्ट ऑफ ऑल इसका जो नेगेटिव टर्मिनल है वो रिमूव करते हैं बोनट खोल के, ताकि ये लाइट थोड़ा रीसेट हो जाएगी। एंड लाइट रीसेट होने के बाद अपने को थोड़ा सा पता लग जाएगा लाइक क्या कुछ सीन है क्या नहीं है एक्चुअल एरर का। सो इसके लिए सिंपली ये जो टर्मिनल है उसको थोड़ा टाइट कर रखा है मैंने। इसको जस्ट लूज करके इसको रिमूव करता हूँ थोड़ी देर तक। एंड तब तक मैं इसका फ्यूल पंप भी चेंज करूँगा, तो अपने को जो एरर्स हैं इसकी वो रियल टाइम एरर का पता लग जाएगी। बाकी जो पुराने और लाइक हिस्टोरिकल कोड्स हैं वो रिमूव हो जाएंगे। सो लेट्स सी इट। इसमें बेसिकली 10 इंचेस का ये गोटी बोल लो ये लगेगी। सो इसको थोड़ा सा लूज़ किया एंड ये प्लग एंड आउट। ये हेडलाइट का एक्सटर्नल वायर है। सो सभी को नेगेटिव को रिमूव कर देंगे। अभी अपनी लाइट वो है रीसेट हो जाएगी, तब तक फ्यूल पंप चेंज करेंगे। सो अभी यहाँ पे मैंने इसको निकाल लिया है कपलर को। देन उसके बाद ये 6 नट्स हैं, इनको निकालेंगे। इनको निकालने के बाद ये पाइप्स निकालने होंगे, जिसमें दिखा देता हूँ। ये अपना फ्यूल पंप का पाइप है। सिंपली यहाँ से फ्यूल आगे जाएगा एंड यहाँ से रिटर्न होके आता है, जो एक्स्ट्रा रहता है, सिंपल बोलूँ तो। सो उस चीज़ के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल अपने इसको खोलेंगे, देन पाइप्स को रिमूव करेंगे। पाइप्स की मार्किंग इस वे में होगी जैसा मैंने बता दिया। एंड उसके बाद फ्यूल पंप निकाल लेंगे ईजिली। ये थोड़ा ओल्ड वाला फ्यूल पंप है, नया वाला मेरे पास ऑलरेडी पड़ा है, नया मैंने मंगा ही लिया था। सो वो भी दिखाता हूँ। जस्ट पहले इनको खोल लेते हैं अपन। के लिए चाहिए कि 8 नंबर की गोटी सिंपल। सो इसे खोल रहे हैं, अभी सभी को लूज़ कर लेते हैं। सो अभी अपन ने सिंपली ये वाला पाइप निकाल लिया। ये थोड़ा सा हार्ड निकलता है क्योंकि इसके अंदर फ्यूल रहता है। जैसे इसको निकालूंगा फ्यूल भी गिरेगा। सो एक हाथ से इसको दबाएंगे, दूसरे हाथ से ये जो पिंस हैं या फिर ये जो लॉक्स हैं इनको दबा के निकाल लेंगे खींच के। सो एक बार इसको निकालता हूँ, देन इसमें थोड़ा फ्यूल भी निकलेगा। सो उसका भी सोल्यूशन करेंगे, कुछ इसी में डाल देंगे या वेदर क्या होता है देखते हैं। अभी लाइक ये निकाल दिया है। आर वाला अपना है जिससे फ्यूल जा रहा है, एंड ये जो है दूसरा वाला जिससे फ्यूल आ रहा है सिंपली। सो अभी मैं इसको जस्ट निकाल रहा हूँ। यहाँ पे रबर रिंग भी आती है। ये है ओल्डर पंप। इसको एज पर इसकी नीड डायरेक्शन ही अपन निकाल लेंगे। अब ऐसा थोड़ी देर रखना पड़ेगा ताकि इसके अंदर जो पेट्रोल है वो नीचे वापस अपने पास टैंक में ही पड़ा रह जाएगा। एंड ये करके काफ़ी इजीली निकल जाता है सिंगल हैंड से ही। अभी ये देखो ये पेट्रोल गिर रहा है इस पर, तो ये जो फिल्टर में बचा हुआ है वो पेट्रोल पूरा नीचे आ जाने देते हैं, तब तक फिर नया वाला चेंज कर देंगे। एंड ये रिंग मेजर है, इसका ध्यान रखना है। ये यही वाली अपन यूज़ कर लेंगे अभी के लिए। एंड प्रॉपर है, ये फ्रेश रिंग है, ऐसा कोई इशू है नहीं। सो अब इसको झाड़ते हैं, देन इसको हल्का सा वाइप करके वो सेकंड वाला पंप लगा के दिखाता हूँ।
बोलूँ तो इस पंप में स्प्रिंग आती है जो इसको दबाना पड़ता है, अदरवाइज ऊपर आ जाएगा। रिंग बीच में लगा के मैं कैप टाइट कर रहा हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल पैर से दबा के। यस, देन उसके बाद सिंपली पाइप लगा देंगे, बाकी काम आगे का है। अभी फाइनली पंप अपन ने लगा दिया है, ऐसे सारे नट टाइट कर दिए। ये वाला आगे पड़ा है डैशबोर्ड से निकाल के, फिर अभी मैं लगा दूंगा। एंड उसके पहले सिंपली जैसे ये अपना रिटर्न का पाइप है, ये अपना पंप का, तो इनकी कैप्स निकालेंगे जो कि एकदम ब्रांड न्यू है। एंड ये लॉक की आवाज़ आई, मेन से सेट हो चुका। सेकंड चीज़ इसमें लगाएंगे, ये अब ये पूरा कम्प्लीटली लॉक हो चुका। अब रहा इसमें कपलर का, सो सिंपली प्लग एंड प्ले है। ये अब ये लग चुका है, बिल्कुल नहीं निकल रहा। इसको करते हैं वापस नीचे। ये कई बार मैं चेंज कर चुका पंप इसका, पता नहीं क्या इंजन करवाने के बाद से इतनी सारी प्रॉब्लम क्यों आ रही है। देखते हैं, डिस्कस भी करेंगे उनसे। सो ये कुछ सीन है अभी यहाँ का। एंड अब सिंपली चेक करते हैं इसको। इसके पहले मैंने बैटरी का टर्मिनल लगा दिया है, मे बी अब लाइटें रीसेट हो जाएंगी। एंड अब चेक करते हैं कौन कौन सी लाइट्स अपने को देखने को मिलेंगी। एक 15 चल गई, लेट्स सी। माल फंक्शन की तो चली गई। अच्छा, अभी तक फ्यूल पहुंचा नहीं, 3-4 बार ऑन ऑफ करना पड़ता है। या माल फंक्शन की तो चली गई, फिर से एक बार ऑन करता हूँ। या फ्यूल मोटर थोड़ी सी साउंड कर रही है इसके, ऐसा लग रहा है। अभी न्यूट्रल में स्टार्ट करते हैं, देन इसके एरर्स चेक करते हैं। रिफाइनमेंट लगा। अभी तो वैसे काफ़ी इजी लग रहा है, कोई इश्यू नहीं है। अब बेसिकली इसकी जो लाइट है इसका कोड चेक करते हैं, देन बताता हूँ। कोड चेक करने के लिए मेरे पास ये है टॉर्क ELM करके जो भी आता है। टॉर्क प्रो ऐप को तो सपोर्ट नहीं करता, सो अभी वो चेक करते हैं। AC ऑन करने के बाद ही कंडीशन अभी AC बंद करने के बाद नॉर्मल है, लोड करते उसी की तरह फिर करने लग जाती है। फ्यूल पंप भी चेंज कर दिया मैंने, फिर भी वाइब्रेशन महसूस हो रहा है, कभी कभी ज़्यादा करती है अपने आप ही विदाउट AC। फाइनली गाड़ी में माल फंक्शन लाइट तो चली गई, बट चेक इंजन लाइट अभी भी है। एंड सेम प्रॉब्लम कर रहा है जैसा मैं भी दिखा दूंगा। AC चलाते ही फट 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 मिसफायर कर रहा है अच्छे से। सो उसको चेकआउट कराएंगे पहले। एक बार भाई से बात करते हैं क्या सीन होने वाला है। इन RPM भी फ्लक्चुएट करता है, 800 से 900 भी जा रहा है, 950 भी जा रहा है। एरर जा रही है P0313 आ रही है, मिस फायर विद लो फ्यूल वाली। एंड 303 आ रही है, वो दिखा देता हूँ। एंड 160, सो वो चीज़ भी अभी देखते हैं।